नहीं बिल्कुल नहीं होगा। बस जो मैं कर रही हूँ ना मुझे करने देना, आपको कुछ नहीं करना, ठीक है? दोनों हाथ को ना ऐसे क्रॉस करो, ऐसे। हाँ, इसको यहाँ रखो। हाँ, गहरी लंबी सांस लो, छोड़ो। उई, ओह शिट। इसलिए मैंने ये दीदी और अपना डर लग रहा है। कुछ नहीं होगा, ढीला छोड़ दो बस। नहीं, इसको यहाँ